फिर तुहानूं व्लॉग कंटिन्यू करांगे अंदर जाके। हुणे मैं डिग लगा है। सारा स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल साहिलजीत फिल्म से। अज हैगी 25 जनवरी 2023 ते अज स्नोस्टॉर्म आया मेजर। पिछे देखो एवरीथिंग इज़ वाइट। ये अपना स्नोस्टॉर्म का व्लॉग है। सवेर की मतलब 11-12 बजे की स्टार्ट हुई है स्नो तो लगातार पई जा रही। हैवी स्नोफॉल जो मैं आया फर्स्ट टाइम हो रही है इन्नी हैवी। एक दो बारी पहला भी बट इन्नी हैवी नहीं सी। तो मैं कहता चलो एक व्लॉग बनाते हैं दिखाई आ। देखो 1 मिनट में ही कवर हो लग पाया मैं स्नो। इन्नी स्नोफॉल के बाहर निकलना अलाउड नहीं होंदा। सवेर के घर ही बैठे हैं। मैं कहा चलो वीडियो वगैरह बनाइए थोड़ी स्नो दिखाइए तुहानूं किद्दां पैंदी कैनेडा की स्नो। इदा बस स्टक हो जाइदा घर दे गड्डियां भी बहुत ध्यान नाल चलानी पैंदी। एक्सीडेंट का घर होंदा पूरा। सड़क पूरी कवर हुई है इस टाइम। तुसीं देख सकते कारां बिल्कुल स्लो स्पीड से जा रही ने बिकॉज सड़क के उत्ते स्लश जिहा बन जाता तो वह बंदा सामने स्नो क्लीयर कर रहा वा अपने ड्राइववे तो। अदरवाइज वी कांट गो आउटसाइड विद आवर कार। तो वेखो फिलहाल इन्नी स्नो दे विच मैं बाहर खलोना चंगा नहीं गा। मैं अंदर जाना वा फिर तुहानूं व्लॉग कंटिन्यू करांगे अंदर जाके। हुणे मैं डिग लगा है। चलिए फिर भी गाइस अज हैगी 27 जनवरी 2023 तो उस दिन तुहानूं पता स्नोस्टॉर्म करके बाहर निकलिया गया है। अज मेरा कॉलेज हैगा वा ते बाबा अजीत सिंह जी का जन्मदिन हैगा। असीं पहले चलांगे अपने गुरुद्वारे मत्था टेकन फिर चलांगे आपां कॉलेज। तो स्नो तुहानूं दिखाना कितनी ज़्यादा इकट्ठी हुई पई बाहर। हर जगह स्नो हुई पई है। तो हम आप लवांगे उत्थों की बस फिर चलांगे। फिर भी गुरुद्वारे पहुँच गए हैं हम मत्था टेकांगे फिर चलांगे आप कॉलेज वाल नूं। फिर अज ठंड बहुत हैगी हवा बहुत चलती पई है इसलिए कैप वगैरह पाई है। गुरुद्वारा साहिब के बाहर भी सारी स्नो और चलते हैं अंदर। ये भी दर्शन कर लिया गुरुद्वारा साहिब के। हुण चलते हैं कॉलेज। गुरुद्वारे के बाहरों मैनूं बस मिल जानी है तो बस लैके चलांगे। तो भी फाइनली 1.5 घंटे का सफर करके अपने कॉलेज पहुँच गया। हवा तो बहुत ज़्यादा चलती पई है कंस्ट्रक्शन हो गया। तो उधर अपना कॉलेज तो टोरंटो में भी स्नो पई पूरी। सो भी पहली क्लास में आपां अज एक असाइनमेंट बनानी थी तो असाइनमेंट बना के आप आ गए। ब्रेक मिली है फिर आप आए अपने कैफेटेरिया कॉलेज के एक कैफेटेरिया का इतने कुछ खाण पीन आए। फिर चलांगे उपर सबमिट करांगे असाइनमेंट। तो मेरे नाल लगा बांगला बंधु। सो भी अपने एग एंड चीज़ सैंडविच आ गया तो सैंडविच खावांगे। एंड ही इज़ मोहम्मद शैकलिन मोस्टैक खान फ्रॉम बांग्लादेश एंड हिज नेम इज़ Shacklin. I call him Shacklin. He's Bangla Bandhu. And we are gonna eat this sandwich. So अभी ऑमलेट वाला सैंडविच मैं बड़े चिर बाद खाना है। तो भी घर वैजीटेरियन फूड खाना क्योंकि मैं 2 चीज़ का रहन दिया नाल चॉकलेट मिल लेता बड़ा खा के मिल जाता।
ਇਹ ਵੀ ਆਪਣੇ ਕਾਲਜ ਦਾ ਬਾਹਰਲਾ ਸਿਟਿੰਗ ਏਰੀਆ ਹੈਗਾ। ਇਹ ਆਪਣੀ ਕਲਾਸ ਹੈ ਤੇ ਹੁਣ ਆਪਣੀ ਇੱਕ ਕਲਾਸ ਖਤਮ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਬਸ ਇੱਕ ਕਲਾਸ ਰਹਿ ਗਈ ਹੋਰ, ਫਿਰ ਚੱਲਾਂਗੇ ਘਰ ਬਾਂਗਲਾ ਬੰਦੂ। ਸੋ ਵੀ ਫਾਈਨਲੀ ਆਪਣੀ ਕਲਾਸ ਗਈ ਹੈ ਮੁੱਕ ਤੇ ਸਨੋਸਟਾਰਮ ਅਗੇਨ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਟੋਰਾਂਟੋ। ਜਦੋਂ ਹੁਣ ਘਰ ਜਾਣਾ ਬੱਸ ਜਾਂ ਟ੍ਰੇਨ ਨਾ ਕੈਂਸਲ ਹੋ ਜਾਏ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣਾ, ਸਿੱਧਾ ਚੱਲ। ਸ਼ੈਕਲਿਨ ਟੈਲ ਮੀ ਹਾਊ ਆਰ ਯੂ ਫੀਲਿੰਗ ਇਨ ਦਿਸ ਸਨੋਸਟਾਰਮ? Very bad, bro. Very bad. Very bad? Yeah. Oh my god! Oh! The snowstorm is hitting us hard, man. एकदम चालू हो गया बंगाली बांधू। He doesn't like that. Now we are heading back to our home. ये देख सकते कितनी एकदम भी स्नो स्टार्ट हो गई है। और देखो हाले नहीं इकट्ठी हुई है, हाले होर पैनी स्टार्ट हो गई है, सारी रात पेगी आई थिंक। ओ माय गॉड मूँह ते पैन दी हवा बहुत ज़्यादा सुनिया नहीं जानते, इधरों की हवा चलन दी है। आओ देखो तुहानूं वेखदे होणगे फ्लेक्स। आपां जाना उधर की करिए, मूँह ते हवा पई जांदी पर जाना पैना है, काम औखा पर करांगे जरूर। तुसीं देख सकते ये बिल्डिंगां किद्दां लातियां स्नोस्टॉर्म च। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਜਾਣਾ ਉੱਧਰ, ਆਪਾਂ ਚੱਲੇ ਸਬਵੇ ਸਟੇਸ਼ਨ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਸੋ ਵੀ ਇਹ ਇੱਕ ਮੈਂ ਸਿਨੇਮਨ ਰੋਲ ਲਿਆ ਵਾ, ਇਹ ਮੈਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਖਾ ਲੱਗਾ, ਟੇਸਟ ਕਰਕੇ ਦੱਸਾਂਗੇ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਹੁੰਦਾ। $6 ਦਾ ਪੈ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਆਏ ਹਾਂ ਸਬਵੇ ਤੇ ਸਬਵੇ ਆਊਗੀ ਇੱਧਰੋਂ ਫਿਰ ਚੱਲਾਂਗੇ। ਤੇ ਬਈ ਬਾਂਗਲਾ ਬੰਦੂ ਦੀ ਟ੍ਰੇਨ ਆ ਗਈ ਹੈ ਤੇ ਬਾਂਗਲਾ ਬੰਦੂ ਉੱਧਰ ਜਾ ਰਿਹਾ ਇਹ ਵਾਲੇ ਰਸਤੇ ਤੇ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਉਧਰਲੇ ਪਾਸੇ ਜਿਹੜੀ ਟ੍ਰੇਨ ਆਊਗੀ। ਸ਼ੈਕਲਿਨ ਇਜ਼ ਗੋਇੰਗ। ਤੇ ਆਪਣੀ ਟ੍ਰੇਨ ਵੀ ਆ ਗਈ ਹੈ ਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਅਗਲੇ ਸਟੇਸ਼ਨ ਤੇ ਉਤਰਨਾ ਤੇ ਬੱਸ ਫੜਨੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਟਰਾਈ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਖਾ ਕੇ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਸਵਾਦ ਹੈਗਾ। खा के साथ मज़ेदार मज़ा आया। ਤੇ ਬਈ ਆਪਣੀ ਸਬਵੇ ਜਾ ਚੁੱਕੀ ਆ ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਫੜਨੀ ਆ ਬੱਸ ਤੇ ਬੱਸ ਫੜ ਕੇ ਸਿੱਧਾ ਮੇਰੇ ਜਿੱਥੇ ਮੈਂ ਰਹਿੰਦਾ ਮੋਰਨਿੰਗ ਸਟਾਰ ਡਰਾਈਵ ਮਾਲਟਨ ਉੱਥੇ ਜਾਊਗੀ ਬੱਸ ਤੇ ਉੱਥੇ ਇੱਕੋ ਬੱਸ ਫੜਨੀ ਆ, ਸਿੱਧਾ ਆਪਾਂ ਘਰ ਪਹੁੰਚ ਜਾਣਾ। ਹੁਣ ਬਾਅਦ 'ਚ ਬੰਨੇ ਆ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ 15-20 ਮਿੰਟ ਤੱਕ ਬੱਸ ਆਏਗੀ ਆਪਣੀ, ਦੈਨ ਵੀ ਵਿਲ ਗੋ ਹੋਮ। ਤੇ ਆ ਬਹੁਤ ਸਵਾਦ ਆ ਸਬਵੇ ਸਿਨੇਮਨ ਬਨ। ਤੇ ਬਈ ਬੱਸ 'ਚ ਬਹਿ ਗਏ ਆ, ਚੌਂਦਾ ਸਿੱਧਾ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਮਿਲਦੇ ਆ ਖਾ ਲਈਏ। ਸੋ ਵੀ ਗਾਇਸ ਆਪਣੀ ਬੱਸ ਜਾ ਚੁੱਕੀ ਆ ਤੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਹੀ ਵੇਖ ਲਓ ਸਨੋ ਪਈ ਪੂਰੀ, ਹਲਕੀ ਹਲਕੀ ਸਨੋ ਫਲੇਕਸ ਪੈਂਦੀਆਂ ਮੇਰੇ। ਤੇ ਇਹ ਹੀ ਆਪਣਾ ਵਲੌਗ, ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਧੀਆ ਲੱਗਾ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਲਾਈਕ ਕਰਨਾ ਵੀਡੀਓ ਤੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਕੇ ਜਾਣਾ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ। ਟੇਕ ਕੇਅਰ, ਗੁੱਡ ਬਾਏ। ਗੱਡੀ ਬੜੀ ਘੈਂਟ ਗਈ ਪਿੱਛੇ, ਬਾਏ।